Hi friends, welcome to my YouTube channel. This is Sudhir Jurobe and today I am going to give a small seminar or a small video on bridge engineering. Okay, let's begin. Okay, so what do you mean by bridge? Okay, it can be explained by, and bridge is a structure which is covers a gap. Okay, जो भी gap रहेगा उसको जो आप कवर करेंगे उसको हम ब्रिज कहेंगे. ओके, इसको मैं आपको एक स्मॉल छोटा सा एग्जांपल देके समझा देता हूँ. यहाँ पे देखिए, ओके दिस इज एन रिवर. ओके, रिवर इज फ्लोइंग इन दिस डायरेक्शन, राइट, द एरो मार्क, दिस रिवर इज फ्लोइंग इन दिस डायरेक्शन. यू वांट टू कंस्ट्रक्ट एन रोड अक्रॉस एन परपेंडिकुलर टू दिस ब्रिज और एन रिवर, देन you have to construct a structure. That structure we can say that is a bridge. Okay, so next is, generally bridges are carry a road or a railway or across a natural or artificial obstacle. जो भी natural or artificial obstacle जो रहते हैं वो उसको river, canal और कुछ भी रहने दो, और railway or any road, when you will connect those two points, this is first point and this is two points with an structure, that structure we can say that is a bridge. Bridge is a structure corresponding to the heaviest responsibility in carrying a free flow of transportation. Okay, यहाँ पे देखो इस words में third paragraph में आपको दिख रहा है transportation, and it is the most significant component of the transportation system in case of communication over the gaps for whatever the reason such as aquatic or obstacles. ओके, इसका मीनिंग क्या है? सो मीनिंग ऑफ दिस इज, ब्रिज इज वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर फॉर एनी टाइप ऑफ द नेचुरल और एनी अदर ऑब्स्टेकल्स, व्हेन द ऑब्स्टेकल्स विल कम फॉर हाईवे, फॉर अ कंस्ट्रक्शन ऑफ हाईवे. ओके, नेक्स्ट इज, सो व्हाट आर द बेसिक कंपोनेंट्स एंड पार्ट्स ऑफ ए ब्रिज स्ट्रक्चर. ओके, बेसिक कंपोनेंट्स क्या है और उसके कुछ पार्ट्स क्या क्या है. ओके, सो देर आर three major components of any type of bridge. First one is superstructure, right, second one is bearing, and third one is substructure. Okay, these are the three important component or components of a bridge. Okay, let's study the detail about the superstructure, bearing and substructure component. Okay, here we have a two different points here. Okay, I will list out here. You can see, first one you can see superstructure. So what do you mean by superstructure? Can anyone tell me? So superstructure means the construction, whatever be the construction you will construct above the ground level, we can say that is a superstructure, right? And whatever be the construction which will construct below the ground level, that construction or that structure we can say substructure component. Okay, and next, component parts of bridge, you can, in component parts we have divided, hum divide kiye component parts ko, hum kya kiye, substructure aur superstructure bolke divide kiye. Substructure mein kaun sa parts aate hai, what are the component parts in substructure, that is first one is foundation, second pier, and third one is abutment, right? And in superstructure, any structure above the bearing or bearing course. Okay, you can see all these points in this one. Okay, in this sketch you can see this is a foundation. Okay, I am arrow marking here. This is a foundation for pier. जो भी in between supports रहेंगे, okay, आपको दिख रहा है, जो भी in between supports रहेंगे उसको हम pier बोलते हैं. जो भी end supports और स्टार्टिंग सपोर्ट रहेंगे उसको हम अबॉटमेंट बोलते हैं. ओके, वट एवर बी द सपोर्ट एट द फर्स्ट पॉइंट एंड द लास्ट पॉइंट ऑफ द ब्रिज, दोज आर द अबॉटमेंट. ओके, फॉर अबॉटमेंट ऑल्सो यू रिक्वायर फाउंडेशन, एंड फॉर द पियर्स ऑल्सो यू रिक्वायर फाउंडेशन. अगेन इट्स डिपेंड्स अपॉन द डेप्थ ऑफ द फाउंडेशन यू रिक्वायर एंड द सॉइल प्रेजेंट इन दैट एरिया. Okay, now next is, you can see another point here, deck. Deck means this is a slab. Okay, this is
a deck slab after construction of the bridge supports. Okay, जो भी इसका ब्रिज सपोर्ट कंस्ट्रक्ट करने के बाद, फर्स्ट कंस्ट्रक्ट करने के बाद बियरिंग्स यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं. ब्रिवेंट्स बियरिंग्स प्रोवाइड करने के बाद जो भी आप स्लैब और डेक जो भी डालते हैं उसको डेक स्लैब बोलते हैं. ओके, इन डेक स्लैब द व्हीकल मूवमेंट विल बी टेक्स प्लेस. ओके, जो भी व्हीकल्स है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इसके ऊपर मूवमेंट होता है. ओके, नेक्स्ट राइट, इन दिस अगेन यू विल टेक द कॉम्पोनेंट पार्ट्स ऑफ ब्रिज इन डिटेल. ओके, सो व्हाट आर द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ एन ब्रिज, टिपिकल ब्रिज कॉम्पोनेंट यू कैन सी. ओके, आई विल एक्सप्लेन, आई विल स्टार्ट फ्रॉम द बॉटम ऑफ दिस फाउंडेशन. ओके, दिस इज द बॉटम, यू कैन से दिस इज द ग्राउंड, इट्स अ बॉटम लेवल राइट, एंड यू कैन सी दिस इज अ ग्राउंड लेवल, दिस इज ग्राउंड लेवल एंड दिस इज द अर्थवर्क व्हाट दे हैव टेकन फॉर फाउंडेशन. यू कैन से दिस इज डी डेप्थ ऑफ फाउंडेशन. ओके, आइदर इट मे बी 1.5 मीटर और 2 मीटर और 3 मीटर, अगेन इट डिपेंड्स अपॉन द टोटल हाइट, द टोटल हाइट ऑफ दिस स्ट्रक्चर एंड द स्टेबिलिटी यू रिक्वायर्ड. ओके, यू कैन सी दिस इज अ फाउंडेशन राइट, एंड दिस इज, ओके, आई एम एरो मार्किंग हियर, दिस इज एन अबॉटमेंट बिकॉज इट इज एट द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द ब्रिज, एंड पियर इज नथिंग बट दिस इज द इन बिटवीन सपोर्ट. वॉट आर द सपोर्ट दैट विल गिव इन बिटवीन, दोज आर पियर्स. ओके, एंड दिस इज अबॉटमेंट एंड दिस इज पियर. नाउ यू कैन सी हियर दिस इज स्लैब, यू कैन सी दिस इज अ डेक स्लैब राइट, एंड विद द क्रॉस गर्डर मीन्स दीज आर द गर्डर एंड दीज आर द बीम्स. ओके, क्रॉस बीम, गर्डर मीन्स PSC, प्री स्ट्रेस्ड कॉन्क्रीट बीम्स, दोज आर विल कंस्ट्रक्ट और दोज आर विल मैन्युफैक्चर एट द प्लांट एंड दे विल ब्रिंग टू द साइट एंड दे विल इंस्टॉल इट. ओके, उसको रेडी करके यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं राइट. और यहाँ पे आपको और एक पॉइंट देख रहा है, बैक वॉल. बैक वॉल मीन्स यहाँ पे सॉइल फिल रहेगा. ओके, यहाँ पे आपको जो भी ये ब्लैंक स्पेस दिख रहा है, मैं डॉट कर रहा हूँ रेड रेड इससे, देखिए आप ये जो भी है यहाँ पे आपको सॉइल. ओके, इसका जो प्रेशर है, इसका पूरा प्रेशर इस वॉल पे गिरेगा राइट. द प्रेशर ऑफ द सॉइल विल ऑन दिस वॉल राइट, द प्रेशर विल टेक बाय अबॉटमेंट एंड दिस बैक वॉल, एंड हियर यू हैव एन रोड लेवल. ओके, दिस इज रोड लेवल एंड इट इज बिलो द रोड लेवल, एंड यहाँ पे आपको जो भी दिख रहा है ये दिस इज एन पैरापेट राइट, दिस इज एन पैरापेट, आइदर इट मे बी 1 मीटर और 2 मीटर और 1.5 to 2 मीटर इन बिटवीन, इट्स अगेन डिपेंड्स अपॉन द इम्पोर्टेंस ऑफ द ब्रिज राइट. हैंड रेल्स फॉर सपोर्ट एक्सपेंशन जॉइंट, दिस आर सो वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट डू यू मीन बाय एक्सपेंशन जॉइंट राइट, एक्सपेंशन जॉइंट क्यों प्रोवाइड करते हैं हम ब्रिज में राइट. जब भी हॉट सीजन रहेगा समर में, ओके, वेन एवर बी द हॉट सीजन इन समर द टेम्परेचर इंक्रीजेस, वेन द टेम्परेचर इंक्रीजेस व्हाट विल हैपन, द स्ट्रेसेस विल इंड्यूस इन द कॉन्क्रीट. ओके, बिकॉज यू विल यूज वैन द वाटर द मटेरियल यू विल यूज हियर, इफ यू यूज कॉन्क्रीट द स्ट्रेसेस विल इंड्यूस एट दैट कॉन्क्रीट, देन इट मे हैव चांसेस द कॉन्क्रीट विल एक्सपैंड और इट मे हैव सम शो क्रैक्स. टू अवॉइड दैट क्रैक्स एंड दैट स्ट्रेसेस दे विल डिवाइड द होल स्पैन इन डिफरेंट पैनल्स, 1 panel, 2 panel, 3 panel. ओके, इफ यू हैव 20 meter देन दे विल डिवाइड इन 2 to 2 meter पैनल, एवरी पैनल दे विल गिव एक्सपेंशन जॉइंट. ओके, नेक्स्ट, सो व्हाट डू यू मीन बाय कर्व मीन्स, दिस इज सपोर्टिंग टू डिवाइड रोड एंड फुटपाथ. ओके, इट इज लाइक एन स्टोन, कर्व स्टोन वी कैन से, एंड दिस इज डेक स्लैब. ओके, दिस इज अ डेक स्लैब. कमिंग टू हियर अगेन यू कैन सी हियर राइट, दिस इज अ पिचिंग वर्क, अप्रोच एम्बैकमेंट वी कैन सी राइट. एम्बैकमेंट मीन्स वेन यू पुट द सॉइल इन ट्रेपेजॉइडल फॉर्म फॉर राइट टू गेट एन एग्जैक्ट हाइट ऑफ द रोड. ओके, दिस अ डेप्थ ऑफ एम्बैकमेंट राइट. एम्बैकमेंट मीन सॉइल को जब आप ट्रेपेजॉइडल शेप में डालेंगे जो आपको दिखेगा उसको आप एम्बैकमेंट कहते हैं राइट. दिस इज द बेड लेवल
So what do you mean by effective span? This is very important. Okay, effective span means the center to center, right? The center to center distance between the support, we can say effective length, will be denoted by small l. Okay, center to center distance between the support, either it may be abutment or pier, right? Again you have here the bearing, right? Again here bearing means, we'll explain in next. Functions of bridge component, very important. First ko hum jo list out kiye, right, bridges ka component parts kya hai, superstructure hai, substructure hai aur bearings aur foundation hai, right? Isme dekho first one hai superstructure component of the bridge, right? Superstructure, the bridge structure consists of deck slab, girder and truss. Yahan pe teen point aapko dikh rahe hai, dekho deck slab, girder, truss, right? Deck slab ke liye jo aap RCC ka jo element aapko is sketch mein aapko dikh raha hai, right, this is a RCC deck slab. Okay, you can see here, this is a RCC deck slab. This whole span, this whole row is constructed with the concrete material, that is a deck slab. Girder means, this is again, we'll explain here, this is a PSC structure, right, pre-stressed concrete structure. Okay, this is a PSC structure. They will construct, they will make ready in the plant only. They will design, they have to analyze, they will cast the concrete, they will cast the girder in the plant only, and that pre-cast girder they will bring to the site and they will install. That is a girder. Okay, you can use deck slab or you can use girder or you can use truss. So truss means this is a steel part. Okay, steel structure. This is an steel structure. Right? That part is nothing but the truss is nothing but a steel structure. So superstructure, it depends on the type of bridge. You can see here the type of bridge. Next, this will help in transmitting the forces formed by the loads to the below structure. देखिए आपको example के लिए इधर अच्छा है, ये आपको जो भी दिख रहा है, जो भी forces है, okay, जो भी forces आएंगे, movement about the movement of the vehicle, vehicle जो भी movement होगा उसका जो load जो भी है वो directly vertically transfer होगा bearings को, right, deck slab to the bearing, इसका जो भी load है first bearings को जाएंगे. So superstructure का function क्या है, कि जो भी live load आएगा उसको resist करके, live load means जो भी movement रहेगा उसको next जो structure है उसको transfer करेगा, right? Next, yeah, bearings in bridges. You can see here, bearings in bridges means the load received, जो भी movement वहाँ पे superstructure जो भी load लेगा और वो received, okay, received by the decks, slab जो भी load लेगा are properly and safely transmitted to the substructure with the help of bearings. Okay, very important point. Very important point. Right? जो भी superstructure, जो भी deck slab के ऊपर load आएगा, वो bearings को transfer करेगा. Bearings are very useful when the transfer of deck slab load is not directly. अगर आप superstructure का load directly support पे distribute करने जाएंगे, तो इसका effect क्या होगा? अगर लोड समटाइम्स इफ द लोड इज इंक्रीजर, अगर आप 400 किलो न्यूटन के लिए डिज़ाइन किए, वहाँ पे 500 किलो न्यूटन का लोड आया, तो सपोर्ट फेल होने का चांसेस रहेगा. इसीलिए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड ट्रांसफ़र रहना चाहिए. इसके लिए बियरिंग्स प्रोवाइड करते हैं सुपर स्ट्रक्चर और जो भी सपोर्ट रहेगा अबॉटमेंट आर पियर. इन बिटवीन दोज यू विल एड एन बियरिंग्स इन द ब्रिजर्स. ओके, स्केच में आपको दिख रहा है, राइट, दीज आर द बियरिंग्स. ओके, दीज आर द सपोर्ट्स एंड दिस वन ऑल्सो द सपोर्ट्स एंड दिस इज एन यू कैन से पैडेस्टल आर एन अबॉटमेंट, राइट, दिस इज अबॉटमेंट एंड दीज आर द टू सपोर्ट एंड दीज आर द टू, वन टू एंड थ्री, दीज आर द थ्री डिफरेंट टाइप ऑफ बियरिंग्स. नेक्स्ट, सबस्ट्रक्चर कॉम्पोनेंट. ओके, सुपर स्ट्रक्चर का देख लिए, अब सबस्ट्रक्चर का देख लेंगे. पियर
abutment, wing wall, foundation. ये फोर मेजर कॉम्पोनेंट है. द कॉम्पोनेंट्स इन्वॉल्व इन सब स्ट्रक्चर ऑफ द ब्रिजेस आर पियर, अबॉटमेंट, विंग वॉल एंड द रिटर्न. विंग वॉल एंड रिटर्न एंड फाउंडेशन. फर्स्ट वन पियर. ओके, पियर को आपको मैं एक सिस्टमेटिक स्केच में बता देता हूँ. ओके, ये जो भी आपको वॉल दिख रहा है, राइट, व्हाट द वॉल और व्हाट द सपोर्ट यू आर सीइंग हियर, जस्ट आई एम मार्किंग विद द रेड, राइट, दिस इज अबॉटमेंट, राइट. कंसिडर दिस इज स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ द ब्रिज, राइट, दिस इज अबॉटमेंट एंड दिस इज द एंड पॉइंट. सेकेंड नंबर कंसिडर दिस इज फर्स्ट वन, दिस इज सेकेंड पॉइंट, दिस इज स्टार्टिंग पॉइंट एंड दिस इज एंड पॉइंट. ओके, हियर ऑल्सो यू हैव ए अगेन एम्बैकमेंट, हियर ऑल्सो यू हैव एन अबॉटमेंट, दिस इज अबॉटमेंट, दिस इज ऑल्सो अबॉटमेंट. इन बिटवीन दिस, दिस वन वी कैन से दिस इज एन पियर. ओके, सो वॉट इज द फंक्शन, वॉट इज द मेन टू फंक्शन ऑफ द पियर इज, फर्स्ट वन लोड ट्रांसमिशन टू द फाउंडेशन. ओके, ये लोड जो भी आएगा फाउंडेशन को ट्रांसमिट करेगा. और सेकेंड वन रेजिस्टेंस टू द हॉरिजॉन्टल फोर्सेस. रेजिस्टेंस टू द हॉरिजॉन्टल फोर्सेस में यहाँ पे जो भी लोड आएगा स्लैब के ऊपर, ओके, यहाँ आपको दिख रहा है जो भी वाइकल मूवमेंट होगा उसका जो लोड आएगा, वट एवर बी द लोड कमिंग फ्रॉम द वाइकल्स, दैट विल, दिस इज अ हॉरिजॉन्टल लोड, राइट, इट विल कन्वर्ट टू वर्टिकल एंड डिस्ट्रीब्यूट टू द दिस पियर, एंड दिस पियर विल डिस्ट्रीब्यूट टू द दिस फाउंडेशन. हियर यू हैव अ फाउंडेशन एट द बॉटम, यू कांट सी हियर. ओके, एंड इट विल डिस्ट्रीब्यूट. नेक्स्ट इज अबॉटमेंट. ओके, अगेन फॉर अबॉटमेंट आई हैव एडेड ऑन फोटो. ओके, यू कैन सी द इमेज, दिस इज एन पैरापेट, राइट, दिस इज पैरापेट एंड दिस वन दिस सपोर्ट इज अबॉटमेंट. ओके, दिस सपोर्ट इज अबॉटमेंट. आफ्टर दैट दे हैव कंस्ट्रक्टेड द वॉल. ओके, यू कैन सी दिस इज एन वॉल. आफ्टर दिस टू फिल अप द सॉइल एंड यू हैव ए स्लोपिंग सॉइल हियर. ओके, फॉर टू स्टॉप दिस फॉल ऑफ द सॉइल दे विल कंस्ट्रक्ट एन विंग वॉल्स हियर. ओके, समटाइम्स दे विल डू पिचिंग वर्क. ओके, स्टोन्स को जो भी है उसको सीमेंट कॉन्क्रीट से एक प्रॉपर पोजिशन में फिक्स करते हैं टू अवॉइड द स्लाइडिंग ऑफ द सॉइल, टू अवॉइड द स्लोप साइड्स ऑफ द सॉइल. ओके, दिस अबाउट अबॉटमेंट. नेक्स्ट फंक्शन, अबॉटमेंट का फंक्शन कैसा करेगा. ओके, इस स्केच में आपको इजीली मालूम हो जाएगा. ओके, दिस इज कंसीडर, दिस इज रोड लेवल, राइट, दिस इज रोड लेवल एंड दिस इज एम्बैकमेंट. रिटेन एम्बैकमेंट मीन्स जो भी आपको सॉइल, यहाँ पे मैं आपको स्केच डाल देता हूँ, राइट. देखो एम्बैकमेंट बोले तो जब आप सॉइल को ट्रेपेजोइडल शेप में डालते हैं कुछ रोड और कैनल कंस्ट्रक्ट करने के लिए और हाईवे ब्रिज करने के लिए, उसको हम एम्बैकमेंट बोलते हैं. नेक्स्ट रिटेन एम्बैकमेंट में आफ्टर द कंस्ट्रक्शन ऑफ अबॉटमेंट. ओके, एंड वन साइड यू हैव ए सॉइल हियर. ओके, डॉटेड पोर्शन, दिस इज अ कंप्लीटली सॉइल एंड द सॉइल प्रेशर. ओके, द प्रेशर ऑफ सॉइल विल ऑन द अबॉटमेंट. ओके, अबॉटमेंट शुड रेसिस्ट दैट सॉइल प्रेशर, दिस इज अ फर्स्ट पॉइंट, राइट. And second point, you can see here, assist to vertical load from superstructure. जो भी vertical load आएंगे, right? जो भी vertical load, vehicle movement, जो भी और sudden load आएंगे, वो abutment should resist. वो abutment लेना चाहिए और evenly distribute करना चाहिए. Okay, this is the second point. Second important point. And third one, resist the horizontal loads from superstructure. Right? वर्टिकल लोड और हॉरिजॉन्टल लोड दोनों को वो सेफली फाउंडेशन को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, राइट. दिस इज अबाउट द फंक्शंस ऑफ अबॉटमेंट. नेक्स्ट विंग वॉल्स एंड रिटर्न्स. ओके, इसमें भी आपको स्केच में आपको इजीली बता देता हूँ. ये देखो, ये पूरा स्लोपिंग पोर्शन जो भी है इसको हम विंग वॉल बोलते हैं, राइट. दिस पोर्शन, फर्स्ट द वॉल इज स्ट्रेट अप टू सम मीटर, 1 meter और 2 meter. आफ्टर दैट the rising portion. Okay, this is a railway bridge, you can see here this is a track, right, and this is again parapet and this is a arch bridge, we can see.
right? The total portion, wing wall. So what is the function of this wing wall? Very important, right? You can see here, there is an soil here, okay? The backfill, you can say backfill, backfill. So backfill ko retain karne ke liye, right? Backfill, backfill bolte to jo bhi soil aapko is wall ke upar yahan pe backfill karenge, backfill ko retain karne ke liye wing wall construct karte hain, right? The pressure of this soil is more on the walls or sides of the wing walls, okay? And wing walls will construct on both the sides, okay? आपको मैं यहाँ पे छोटा सा स्केच बना के बता देता हूँ. देखिए इसका ही बता देता हूँ, यहाँ पे रेलवे ट्रैक ऐसा जा रहा है, राइट? विंग वॉल्स आपका कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे, ऐसा, ओके? आपका विंग वॉल्स ऐसा रहेंगे, राइट? फॉर द मूवमेंट, अगर देखो यहाँ पे मूवमेंट हो सकते हैं, यहाँ पे स्मॉल टू व्हीलर फोर व्हीलर व्हीकल मूवमेंट के लिए इसका जो स्पेस है, एंट्रेंस स्पेस ज़्यादा होने के लिए इसको विंग वॉल कंसर्ट करते हैं. इसका जो भी एंगल रहेगा, ओके, आइदर इट मे बी 45 डिग्री और 60 डिग्री, इट्स अगेन डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ ब्रिज यू हैव सेलेक्टेड. नेक्स्ट, डिजाइन पॉइंट ऑफ विंग वॉल, वेरी इंपॉर्टेंट, ओके? क्या क्या डिजाइन पॉइंट्स है? फर्स्ट वन, द अर्थ प्रेशर फ्रॉम द बैकफिल. सेकेंड वन, अर्थ प्रेशर बोले तो जस्ट आपको दिखाया ना, राइट? दिस इज अर्थ प्रेशर, राइट? द अर्थ प्रेशर फ्रॉम द बैकफिल. सेकेंड वन, द सरचार्ज फ्रॉम द लाइव लोड, राइट? लाइव लोड मीन्स जो भी मूवमेंट होगा, राइट? जो भी व्हीकल्स का मूवमेंट होगा वो लाइव लोड रहेगा, राइट? उसका भी लोड ये विंग वॉल लेगा, राइट? थर्ड वन, द हाइड्रोलिक लोड फ्रॉम द सैचुरेटेड सॉइल कंडीशन, राइट? दीज आर द थ्री डिफरेंट डिजाइन पॉइंट्स ऑफ विंग वॉल. नेक्स्ट इज पैरापेट वॉल, ओके? पैरापेट और हैंड रेल और ए गर्ड रेल और ए कर्व फ्रीक्वेंसी, ओके? इस कंपोनेंट का उतना कुछ सेफ्टी के लिए, ओनली इसको सेफ्टी के लिए यूज करते हैं, ओके? यू कैन सी हियर, दिस कंपोनेंट ऑफ ब्रिजेस आर नॉट फॉर स्ट्रक्चरल इम्पोर्टेंस बट प्रोवाइडेड फॉर द सेफ्टी कंसर्न, ओके? ये स्टील का भी रहेगा, एक एक बार ब्रिक का भी रहेगा और एक एक बार सॉलिड कॉन्क्रीट का भी रहेगा, राइट? इट्स अगेन डिपेंड. सो दोस्तों एंड माई डियर स्टूडेंट, आप आज क्या क्या सीखे? कॉम्पोनेंट पार्ट्स ऑफ ब्रिजेस, राइट? और उसका कुछ टाइप्स, उसका फंक्शंस, राइट? सब स्ट्रक्चर बोले तो क्या, सुपर स्ट्रक्चर बोले तो क्या, ओके? सो इस वीडियो में आपको कुछ भी डाउट रहे तो, कुछ भी आपको कमेंट करना है तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, राइट? अगर आपके लिए, मैं आपके लिए अगला वीडियो लेके आऊँगा, प्लीज़ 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 मेरा वीडियो सब देखिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. थैंक यू वन एंड ऑल.